अमेज़न जंगल के 3 सबसे खतरनाक जानवर आपने कभी नहीं देखा होगा। तीसरा वाला तो सबसे ज्यादा खतरनाक है। नंबर 1 ये है एनाकोंडा, जो कि अमेज़न के सबसे घने जंगलों में पाए जाते हैं। ये दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे खतरनाक सांप भी माना जाता है। लेकिन इससे बड़ा भी एक और सांप है जो कि आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। लेकिन उससे पहले नंबर 2 ये टाइटैनोबो स्नेक है, जो कि अमेज़न जंगल का सबसे लंबा और सबसे खतरनाक सांप माना जाता है। इसकी लंबाई 120 से 150 फीट मानी जाती है और इसका वजन 1500 से 2500 किलोग्राम का माना जाता है और इसकी आवाज बहुत ही भयानक और खतरनाक होती है। नंबर 3 को देखने के लिए कमेंट में अड्डा 3